टोनी चिड़िया तुम्हारे लिए बुलडोजर लाया, तुम मेरे साथ चलो अभी। टोनी चिड़िया तुम मेरे साथ चलो, मैं तुम्हारे लिए घोंसला लाऊं, तुम मेरे साथ। टोनी चिड़िया तुम्हारे लिए मैं डॉल लाया हूँ, तुम मेरे साथ चलो। नहीं नहीं टोनी चिड़िया तुम्हारे लिए मैं डॉल लाया हूँ, तुम मेरे साथ अभी चलो। ए टोनी चिड़िया तुम्हारे लिए मैं बस लाया हूँ, तुम मेरे साथ चल। टोनी चिड़िया तुम्हारे लिए मैं हलवा लाया हूँ, तुम मेरे साथ चलो अभी। तुम दोनों का उपहार बहुत अच्छा है, लेकिन मुझे समझ नहीं आ रहा मैं किसके पास जाऊँ। जो भी इस वीडियो को देख रहे हैं वो जल्दी से कमेंट में बताएं कि मैं किसके पास जाऊँ।